मेरे प्यारे प्यारे छोटे बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? तो आपकी तबीयत ठीक है ना? चलो हम सब आज एनिमल्स नेम पढ़ेंगे, ठीक है बच्चों? चलो लेट्स गो। CAT कैट। कैट। कैट मीन्स बिल्ली। कैट मीन्स बिल्ली। GIRAA डबल F E जिराफ। जिराफ मीन्स जिराफ। जिराफ। DEER डियर। डियर मीन्स हिरण। HORSE हॉर्स। हॉर्स मीन्स घोड़ा। SHEEP sheep। sheep means भेड़। DOG dog। dog means कुत्ता। CAT cat। cat means बिल्ली। PIG pig। pig means सुअर। LION lion। lion means शेर। MONKEY monkey। monkey means बंदर। ELEPHANT elephant means हाथी। RATE rat means चूहा। FOX fox means लोमड़ी। COW cow means गाय। GOAT goat means बकरी। TIGER tiger means बाघ। BEAR bear means भालू। HORSE horse means घोड़ा। बाय बाय बच्चों, अगर मेरे चैनल पे अगर नए वीडियो देख रहे हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है? अगर मेरी
अच्छी है। तो ठीक है बच्चों, बाय बाय, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।